5-0 प्रदेश को अलग राज्य का दर्जा दिलाए जाने को लेकर 10-0 प्रदेश राज्य निर्माण जनमत द्वारा समूचे पर 7-0 प्रदेश में लंबे समय से आंदोलन चलाया जा रहा है, लेकिन केंद्र व प्रदेश में एक ही राजनीतिक दल की सरकार होने के बावजूद भी आज तक प्रदेश को अलग राज्य नहीं बना है। पर 0-0 प्रदेश राजस्व के दृष्टिकोण से देश में सर्वोच्च स्थान रखता है तथा सबसे अधिक राजस्व की प्राप्ति देश को 5030 प्रदेश से ही प्राप्त होती है तथा इतना बड़ा प्रदेश होने के बावजूद जिसमें 80 सांसद तथा 403 विधायक तथा 100 विधान परिषद के सदस्य है। इतने बड़े प्रदेश में मात्र एक हाईकोर्ट खंडपीठ लखनऊ में स्थापित है, जबकि पर 0-7 प्रदेश की जनता को अपने हाईकोर्ट की दूरी तय करने के लिए 700 किलोमीटर का सफर तय करना पड़ता है तथा विकास की दृष्टिकोण से भी पर 0-7 प्रदेश काफी हद तक पिछड़ा हुआ प्रदेश है। इस मुहिम को लेकर जनमंच द्वारा सड़क से ससन तक लड़ाई लड़ने का फैसला लिया गया था, जिसके तहत जनता द्वारा पूर्व घोषित कार्यक्रम के अनुसार आज सिविल कोर्ट परिसर आगरा में जुलूस निकाला तथा सिविल कोर्ट परिसर आगरा के गेट नंबर से शहीद स्मारक तक एमजी रोड पर वाहन रैली निकाली गई। वाहन रैली में सैकड़ों की संख्या में वाहन शामिल हुए तथा नारा लगाया कि जनमंच का ये नारा है वेस्ट यू 0 हमारा है, जैसे नाते से पूरा एमजी रोड गुंजीमान हो गया तथा अधिवक्ताओं के साथ साथ जनता ने भी वाहन रैली का समर्थन किया और एमजी रोड पर जगह जगह जनगणना के अधिकारियों का हौसला बढ़ाया तथा जनमंच की वाहन रैली का समापन शहीद स्मारक पर हुआ, जिसने घोषणा की गई है कि पर 0-7 प्रदेश को अलग राज्य बनाए जाने की मांग को लेकर सड़क से संसद तक आंदोलन किया जाएगा तथा चक्का जाम किया जाएगा, जिसके लिए बैठक में कहा गया कि सोमवार को आहूत की जाएगी। कार्यक्रम में मुख्य रूप से अंबेडकर बार एसोसिएशन, द एडवोकेट बार एसोसिएशन, आगरा एडवोकेट एसोसिएशन की सहभागिता रही तथा कार्यक्रम के संयोजक वीरेंद्र फौजदार रहे। आज के संदर्भ में बाइक रैली निकाली गई थी और यहाँ पर ज़्यादा प्रसंग। देखिए, हाईकोर्ट खंडपीठ की मांग को लेकर के जनमंच द्वारा पश्चिमी उत्तर प्रदेश की जनता द्वारा एक लंबे समय से मांग की जा रही है। मांग करते हुए 59 वर्ष का समय बीत हो गया। 59 साल में हाईकोर्ट नहीं आया। जनमंच ने इस बात का निर्णय लिया। 59 साल बीत गए, अब 60वें साल में जनमंच का ये नारा है वेस्ट यूपी हमारा है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश को अलग राज्य बनाए जाने की मांग को लेकर के जनमंच द्वारा पूर्व घोषित कार्यक्रम के अनुसार आज बाइक रैली का आयोजन किया गया। इस बाइक रैली के माध्यम से सरकार को एक संदेश देना है, जाग जाओ, मान जाओ, पश्चिमी उत्तर प्रदेश को अलग राज्य का दर्जा प्रदान करो, क्योंकि इससे पूर्व में बहन मायावती की सरकार ने उत्तर प्रदेश के विभाजन का प्रस्ताव केंद्र सरकार को भेज चुकी है। हमारी मांग है उसी प्रस्ताव पर पुनर्विचार करते हुए उत्तर प्रदेश को अलग राज्य का दर्जा प्रदान करे सरकार। जब तक पश्चिमी उत्तर प्रदेश को अलग राज्य का दर्जा नहीं मिल जाता, तब तक जनमंच सड़क से संसद तक का आंदोलन करेगा। इसमें संसद का घेराव भी होगा, चक्का जाम होगा, रेल का चक्का जाम होगा। हर हाल में हम सरकार को विवश कर देंगे कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अलग राज्य का दर्जा प्रदान करें। अब की बात 2027 में होने वाला विधानसभा चुनाव पश्चिमी उत्तर प्रदेश को अलग राज्य के दर्जा दिए जाने पर ही लड़ा जाएगा। जो राजनीतिक दल पश्चिमी उत्तर प्रदेश को अलग राज्य का दर्जा दिए जाने के समर्थन का ऐलान करेगा, जनमंच और पश्चिमी उत्तर प्रदेश की जनता उसके साथ रहेगी। जो राजनीतिक दल पश्चिमी उत्तर प्रदेश को अलग राज्य का दिए जाने का समर्थन नहीं करेगा, जनमंच और पश्चिमी उत्तर प्रदेश की जनता उस राजनीतिक दल का पूर्ण रूप से बहिष्कार करेगी। उत्तर प्रदेश में आगरा अपना एक महत्व रखता है और आगरा में माननीय उच्च न्यायालय पूर्व से ही स्थापित था। जैसे आज़ादी के दीवानों ने आंदोलन को छेड़ा तो उस संदर्भ में अंग्रेज ब्रिटिश सरकार ने उसको स्थानांतरित करके इलाहाबाद शिफ्ट कर दिया, तभी से वह कालांतर से वहीं स्थापित है।
तत्पश्चात आगरा के अधिवक्ताओं ने समय समय पर इस मांग को लेकर अपनी आवाज़ बुलंद की है, लेकिन इस प्रदेश की और देश की गूंगी बहरी सरकार है जो सस्ता और सुलभ न्याय दिलाने के पक्ष में नहीं है, और उन्होंने हमेशा राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए इस विभाजन को दूर रखा। इसके संदर्भ में जनमंच ने यह आवाज़ उठाई है और पूर्व से ही ये प्रस्तावित था कि उत्तर प्रदेश, क्योंकि सूबा काफ़ी बड़ा है, जहाँ विकास नहीं हो पाता है और सरकारें यहाँ नाकाम रहती हैं, तो इस बड़े प्रदेश को दो टुकड़ों में बांट दिया जाए, जिससे मूलभूत सुविधाएं जो जनता की आवाज़ है और जनता से सीधी जुड़ी हुई हैं वो कम से कम पूरी हो सके। जैसे कालांतर में देखा गया कि उत्तराखंड के अलग होने से वहाँ हाईकोर्ट भी स्थापित हुआ और एक पूरा स्ट्रक्चर वहाँ तैयार हुआ, जिससे कि वहाँ की जनता को उसका सीधा लाभ मिला। क्योंकि यह बहुप्रतीक्षित मांग है, आगरा हमेशा आंदोलन करता रहा है और वो लॉलीपॉप कभी पूरब को पश्चिम से लड़ा के पश्चिम को उत्तर से लड़ाकर राजनीतिक रोटियां सेकते रहे हैं राजनीतिक दल, और कभी भी उन्होंने हाईकोर्ट की बेंच जिसमें जसवंत सिंह आयोग का गठन किया गया था और इसमें सिफारिश की गई थी कि आगरा मुफीद है और हर तरह से मुफीद है और यहाँ हाईकोर्ट की बेंच को स्थापित करे जाने में कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन राजनीतिक मजबूरियां और वोट लेने की राजनीति ने उस मांग को पूरा नहीं होने दिया। इसलिए जनमंच के माध्यम से आज सभी अधिवक्ता यहाँ उपस्थित हुए हैं और उन्होंने तय किया है कि उत्तर प्रदेश का विभाजन कर दिया जाए, शीघ्र अतिशीघ्र कर दिया जाए, जिससे हाईकोर्ट की भी मांग हमारी अतिशीघ्र पूरी हो सके। अगर ये सरकार ऐसा नहीं करती है तो 2027 में पूरे उत्तर प्रदेश में जो हमारे 7 जिले हैं वह सारे अधिवक्ता इस मांग को लेकर सारे राजनीतिक दलों का जीना हराम कर देंगे और उन्हें मजबूर कर देंगे कि वो इस मांग में हमारे साथ आएँ और उत्तर प्रदेश में खास करके आगरा के पश्चिम में जो आयोग का गठन हुआ था उसकी मांग के समर्थन में बैठें और उस मांग को पूरी कराएं और हाई कोर्ट की स्थापना आगरा में स्थापित करें। मुझसे पहले जनतंत्र अध्यक्ष महासचिव हमारे डॉक्टर अंबेडकर बार के अध्यक्ष महासचिव सर अर्जुन सिंह सर सभी बहुत कुछ बता चुके हैं। मेरा केवल इतना ही कहना है कि जनतंत्र के माध्यम से, अंबेडकर बार के माध्यम से और आज ये जो हमने रैली निकाली है, बाइक रैली, इसमें महिलाएं भी इकट्ठा हुई, हम लोग भी सहभागिता, हम लोगों ने अभी बराबरी की निभाई है। मेरा सिर्फ इतना कहना है कि उत्तर प्रदेश का जो हमारा विभाजन है उसके द्वारा जो हमारी हाई कोर्ट की खंडपीठ है वो हमें मिले, उसकी हम मांग करते हैं। और जैसा कि सर बोल चुके हैं कि हम केवल यहाँ तक सीमित नहीं रहेंगे, हम संसद तक जाएंगे, इसका आज आभास सभी लोगों को हो गया है। ये हमारी पहली पहल है, आगे भी ऐसे कार्यक्रम होते रहेंगे और अब हम रुकेंगे नहीं, इसी तरह कार्य करते रहेंगे। कार्यक्रम की अध्यक्षता जन्मव अध्यक्ष चौ अजय सिंह, चौ हरदयाल सिंह, महेश बघेल ने संयुक्त रूप से की तथा कार्यक्रम का संचालन वीरेंद्र फौजदार ने किया। कार्यक्रम में मुख्य रूप से अंबेडकर बार एसोसिएशन के अध्यक्ष राजीव सोनी, महामंत्री अर्जुन सिंह, दी एडवोकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष संजीव अग्रवाल, महामंत्री राकेश बघेल, आगरा एडवोकेट एसोसिएशन के महामंत्री फूल सिंह चौहान, जनमंच बार एसोसिएशन के सचिव विदेश कुमार यादव, सर्व समिति के संयोजक मनीष सिंह, मुकेश शर्मा, साहेंद्र कुमार यादव, चौ विशाल सिंह, विनय कुमार शर्मा, कुणाल शर्मा, ऋषभ फौजदार, शिवराम सिंह चौहान, राजेंद्र सिकरवार, सोनू चौधरी, राहुल सी, तरुण कुशवाहा, प्रहलाद, प्रमोद सिंह, हरजीत अरोबा, अशोक दीक्षित, गोविंद प्रकाश, शंभू सिंह परिहार, रामेश्वर बघेल, शिवदत्त, आशीष यादव, अजय प्रकाश, सुभाष, दिनेश शर्मा, मनीषा निगम, अजीत, गौरव वर्मा, समर पचौरी, विशाल सोगर, महिपाल सिंह आदि उपस्थित रहे। वर्षों से चली आ रही खंडपीठ की मांग को लेकर आगरा जनमंच के बैनर तले आज दीवानी से बाइक रैली निकाली गई। ये बाइक रैली आगरा दीवानी के गेट नंबर 1 से होती हुई और MG रोड होती हुई शहीद स्मारक पर जाकर समाप्त हुई। तो वही जनमंच के अध्यक्ष चौधरी अजय सिंह ने कहा कि हम 60 वर्षों से हाईकोर्ट की मांग को लेकर लड़ रहे हैं, लेकिन सरकार चाहे किसी की भी हो, हमारी नहीं सुनी जाती है। उसी को लेकर अब उन्होंने यह निर्णय लिया है कि वह अगस्त में संसद का घेराव करेंगे और अगर उनकी बात नहीं मानी गई तो वह एक उग्र आंदोलन भी करेंगे। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि उत्तर पश्चिमी को एक राज्य का भी दर्जा दिया जाए, जिससे कि जल्द से जल्द आगरा के अंदर खंडपीठ की स्थापना हो सके। फास्ट वे न्यूज़ के लिए सोनू कश्यप की रिपोर्ट, आगरा।